मारुति सुजुकी स्विफ्ट जो कार है मिसिंग कर रही है। इसका 2 सिलेंडर काम नहीं कर रहा है। जैसा कि देख रहे हैं आप, पूरा इंजन हिल रहा है इसका। देख सकते हो कुर्सी के पास जो इंजन का इसका फाउंडेशन है पूरा हिल रहा है। ये गाड़ी में मिसिंग है। चेक करते इसमें क्या प्रॉब्लम है। ठीक है, इसका कॉइल पहले खोल लेना है, उसके बाद प्लग। 1 नंबर 4 नंबर सिलेंडर काम नहीं कर रहा है इसका। 2 और 3 नंबर काम कर रहा है। पूरे प्लग खराब है, जैसा कि देख सकते हैं आप। अभी दिखाते हैं आपको। देख रहे इसका कॉइल भी ख़राब हो गया अंदर से। जो इसकी स्प्रिंग है वो कॉइल का जो ये वायर देख रहे हैं पूरा ख़राब हो चुका है। ये देखो इसी प्लग की कंडीशन, पूरा प्लग ख़राब हो चुका है इसका। इसके लिए गाड़ी मिसिंग कर रही थी। और जब गाड़ी मिसिंग करेगी तो गाड़ी में माइलेज भी नहीं रहेगा, बिल्कुल गाड़ी एवरेज नहीं देगी। ठीक है। और गाड़ी की में पेट्रोल का स्मेल भी आता है कभी कभी इसकी वजह से। तो इसका नया प्लग लगाना पड़ेगा। और इसका जो कोड वायर है ये डालना पड़ेगा। जो प्लग के वायर है चारों, 2 वायर। अगर कॉइल ख़राब होगा तो कॉइल रिप्लेस करना पड़ेगा, बट कॉइल अच्छा है इसका। सिर्फ इसके जो वायर है ये वायर चेंज करना पड़ेगा। सही है, ये वायर इसका पूरा ख़राब हो चुका है। प्लग के चारों पाना उठाना है स्टार्ट। इसकी वजह से गाड़ी कभी पिकअप भी नहीं रहता है। बहुत सारे प्रॉब्लम रहते हैं प्लग की। ये मेन गाड़ी अगर प्लग और सिलेंडर बराबर काम नहीं करेगा तो गाड़ी मतलब बेकार है, बिल्कुल सही नहीं रहता। तो कभी भी गाड़ी मिसिंग करे अगर, तो एक प्लग वायर निकाल के चेक भी कर सकते हैं, या चारों प्लग खोल के देखने का उसकी क्या कंडीशन है, इससे भी पता चल जाता है। डॉक्यूमेंट रखो। देख सकते हैं इसकी प्लग की कंडीशन क्या हो चुकी है। स्टार्ट हो छोटे, जैसा कि देख सकते हो अभी इसमें मिसिंग नहीं है। तो इसका एक कोड वायर भी ख़राब था और चारों प्लग। ठीक है, तो पूरा इंस्टॉल हो गया। फिटिंग करने के बाद देखो अभी स्टार्ट किया, गाड़ी बिल्कुल मिसिंग नहीं है, एकदम ओके दिखा रहा है।